मिट्टी में पड़ा बीज जब पानी सोखता है तो उसकी जिंदगी शुरू होती है। बीज का छिलका टूटता है और जड़ नीचे की ओर बढ़ने लगती है। तना ऊपर की ओर बढ़ता है और सूरज की रोशनी की तरफ जाता है। मिट्टी से बाहर आकर पत्तियां खुलती हैं और सूरज की रोशनी मिलती है। जड़ों से पानी जाइलम के जरिए ऊपर पत्तियों तक पहुंचता है। पत्तियों में बना भोजन फ्लोएम के जरिए पूरे पौधे में फैलता है। सूरज की रोशनी, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड से पौधा भोजन बनाता है। खाद और पोषक तत्व पौधे को मजबूत और हरा भरा बनाते हैं। धीरे धीरे ये छोटा पौधा बड़ा और मजबूत बनता जाता है। एक